से मिलना होगा। अच्छा, राजा से मिलना है। डीमन किंग कभी कभार हमारे रिचसिगर देश पर हमला कर देता है। इस राज्य में शांति स्थापित करने में क्या आप हमारी मदद करेंगे? उस डीमन किंग को शायद पता होगा कि आप वापस अपनी दुनिया में कैसे जा सकते हैं। मैं ऐसे राक्षस को जिंदा नहीं छोड़ूंगा जो दूसरों की परेशानी का कारण हो। ओह, इसका मतलब अगर मेरी ताकत से आपकी कोई मदद हो सके तो। हाँ। ये तो कुछ ज्यादा ही अजीब है। हाँ? मुझे नहीं लगता कि मैं एक योद्धा हूँ। अगर मैं यहाँ रहा तो बाकियों को बस परेशानी ही होगी। मैं जानता हूँ मुझे चुना गया है, लेकिन पता नहीं मुझे बस किस लिए शांति चुना से गया है। इस दुनिया में इंसान बन के ही रहना है और कुछ नहीं। सोने के 20 सिक्के। समझ नहीं आ रहा कि अपना मुंह बंद रखने के लिए ये रकम बहुत ज्यादा है या बहुत कम। जरा उसे तो देखो, उसने कपड़े कैसे पहन रखे, कपड़े पहने हुए हैं। कितना अजीब लग रहा है, पता नहीं कहाँ से आया है। धत, इन्हें मुझ पर शक हो रहा होगा और जानकारी इकट्ठा करने से पहले मुझे कपड़े बदल लेने चाहिए। पिताजी, हमको जल्दी आ जाओ। पहले कुछ खिलाओ फिर बताऊंगा। कुछ खिलाओ हमें। ये देखिए, ये मैंने आज सुबह ही तोड़े हैं। इस इलाके में हमारे दाम सबसे कम हैं। अच्छा हुआ कि मैंने जल्दबाजी करके हीरो बनने का नहीं सोचा। वैसे भी मुझे उस शाही परिवार पर थोड़ा शक हो रहा था। मुझे इस शहर में ज्यादा देर तक नहीं रहना चाहिए। तो फिर ठीक है। स्टेटस खोल जा। ओह, क्या बात है। मैंने ये नोवेल और मांगा में पढ़ा था। असलियत में तो ये और भी बेहतरीन लग रहा है। लेवल 1 स्किल, अप्रेज योर आइटम बॉक्स। इसका मतलब मुझे चीजें लेकर घूमने की जरूरत नहीं है और मेरी खास स्किल सच में ऑनलाइन शॉपिंग ही है। आ जाओ, ऑनलाइन शॉपिंग। ये क्या यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा? वेबसाइट तो बिल्कुल वैसी ही है। पहले पानी मंगवाता हूँ। घर से दूर रहकर बाहर का पानी पीने से पेट खराब ना हो, इसलिए अब कुछ खाने के लिए मंगवाता हूँ। पैसे। इतनी जल्दी? ये स्किल तो लाजवाब है। मैं उन लोगों से बहस नहीं कर सकता। उन लोगों को तो अंदाजा भी नहीं है कि ऑनलाइन शॉपिंग चीज क्या है। ये स्किल तो सच में कमाल है। जब तक मेरे पास पैसे हैं मैं भूखा नहीं रहूंगा और इस स्किल की मदद से मैं और पैसे कमा भी तो सकता हूँ। अगर ऐसा है तो मुझे जितनी जल्दी हो सके इस देश से बाहर जाना होगा। इस देश के बाहरी इलाके में केल्स नाम का एक गांव है। शुक्रिया। केल्स जाने वाली गाड़ी निकल रही है। जल्दी आ जाइए, मैं जल्दी। भी आ सकता हूँ? तुम्हारी किस्मत तो बहुत अच्छी है। हमारे पास एक ही जगह बची है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप एक व्यापारी है ना? तो आप केल्स में क्या बेचने जा रहे हैं? मेरे हाथ में कुछ साबुन लगे हैं। साबुन हाथ लगे? अरे ये सब तो अमीरों के शौक हैं। आप अपनी चीजें आइटम बॉक्स में रखते हैं? नहीं, मेरे पास बस ये बैग ही है। आइटम बॉक्स स्किल सिर्फ 1000 में से एक ही इंसान को मिलता है। अच्छा, ऐसा क्या? तो फिर अप्रेजल स्किल का क्या? उसके तो क्या ही कहने। अप्रेजल स्किल होना हर व्यापारी का सपना होता है, लेकिन अप्रेजल स्किल सिर्फ दूसरी दुनिया से आए हुए योद्धाओं के पास ही होती है। हाँ? ये इतना दुर्लभ है, इसीलिए सिर्फ गिल्ड्स या बड़े देश ही उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तुम ये नहीं जानते थे? नहीं जानता था।
काश ये स्किल मेरे पास भी होती।